हेलो दोस्तों, हमने पहले पार्ट में बहुत सारी रेलें देखी और चीज़ें जानने के लिए हम अंदर की साइड गए म्यूजियम में। जैसे ही हमने देखा कि बिना इंजन के रेल कैसे चलती थी पहले, और यह है 146 की रेल, और यह है रॉकेट ट्रेन। और भी चीज़ें जानी हमने यहाँ पे। यह है 1926 की गाड़ी मेजर स्टेशन की, और यह है इंडियन रेलवे। यहाँ पे बहुत सारे लोग आए थे जानने के लिए चीज़ों को, और कैसे ट्रेनों का रास्ता बनाया जाता था। और भी चीज़ें हैं वीडियो में जानने के लिए, तो नेक्स्ट पार्ट में वो भी देखेंगे। यह हमने ट्रेन की रास्ता बदल दिया।